हडिया दारू ने हमारे आदिवासी समाज को खोखला कर दिया है तारू हमारे लिए जहर है वो हमारे शरीर के साथ साथ हमारे आदर्श विचार सत्य न्याय निडर्ता मेहनत और शक्ति सबका वद करती है वो हमें कमजोर बनाती है हमारे आदिवासी समाज के शोशन का मूल कारण भी वही है वो हमारा शत्रू है शत्रू को मार भगाओ धरम जात के बदलने से आदमी का सुख दुख कम नहीं होता सुख दुख तो जीवन का एक हिस्सा है सुख दुख के आते रहने से वो हमें होश्यार और हालत से लड़ने के लाइक पनाता है इसलिए सुख दुख को अपनाओ उसे गले लगाओ हणिया दारू ने हमारे आदिवासी समाज को खोखला कर दिया है कि तारू हमारे लिए जहर है वो हमारे शरीर के साथ साथ हमारे आदर्श विचार सत्य न्याय निडर्ता मेहनत और शक्ति सब का वद करती है वो हमें कमजोर बनाती है हमारे आदिवासी समाज के शोशन का मूल कारण भी वही है वो हमारा शत्रू है शत्रू को मार भगाओ धरम जात के बदलने से आदमी का सुख दुख कम नहीं होता सुख दुख तो जीवन का एक हिस्सा है कि सुख दुख के आते रहने से वो हमें होश्यार और हालत से लड़ने के लाइक बनाता है कि इसलिए सुख दुख को अपनाओ उसे गले लगाओ आज का प्रार्थना